कल एयरपोर्ट पर एक टैक्सी वाला मेरा और भाई का रिश्ता ही खत्म करवा देता। तो हुआ ये, कल मैं और भाई फर्स्ट टाइम एरोप्लेन में बैठे। एरोप्लेन में बैठकर हम दोनों का इतना दिमाग खराब हो जाता है कि हम दोनों टैक्सी वाले के सामने ही लड़ने लगते हैं। जैसे ही हम दोनों एयरपोर्ट पर उतरे, वहाँ से एक टैक्सी जो हमको होटल तक लेकर जाने वाली थी। टैक्सी वाले भैया बातों से बड़े खड़ूस लग रहे थे। आधे रास्ते में आकर बोलते हैं 50 रुपए नहीं 300 रुपए लगेंगे। मैंने कहा ये पहले क्यों नहीं बताया आपने, लेकिन भाई ने मुझे कुछ भी कहने से रोक दिया। फिर हम लोग ये डिस्कस करने लगे कि टैक्सी के पैसे कौन देगा। भाई कह रहा मैं दूंगा, मैं कह रही मैं दूंगी। ये बहस होते होते हम लोग होटल तक पहुंच गए। भाई बोलता है कि अगर पैसे तूने दिए तो भाई बहन का रिश्ता खत्म। अब मैं भी गुस्से में बोल देती हूँ ठीक है, अगर पैसे तूने दिए तो मैं भी भाई बहन का रिश्ता खत्म कर दूंगी। ये सब टैक्सी ड्राइवर सुन रहा था और फिर बोलता है भाई मेरे पैसे दे दो।